दोस्तों, आज हम आपके सामने लेकर के आए हैं ये CA3110 का ऑडियो बोर्ड। ये 15-15 वाट के 2 चैनल हैं इसमें, और ये 12 वोल्ट से 24 वोल्ट तक ऑपरेट होता है। हम इसको चला करके चेक करेंगे और इसमें हम ये सप्लाई लगाएंगे। ये है हमारी 12 वोल्ट 5 एम्पियर की। ये सप्लाई लगा करके और इस पे हम ये 6 इंच का बॉक्स को ट्राई करेंगे चला करके कि इसमें कैसी आउटपुट इसमें दे रहा है। ये वाला बोर्ड बॉक्स हम इसमें चलाएंगे। तो इसके हम पहले कनेक्शन करना बताते हैं आपको, फिर चेक करते हैं। तो दोस्तों, हमने ये सेटअप कंप्लीट कर लिया है। ये हमारी 5 वोल्ट 5 एम्पियर 12 वोल्ट की सप्लाई है। इसमें यहाँ पर ये माइनस और ये प्लस 12 वोल्ट है, जो हमने 2 वायर निकाली हैं। रेड प्लस है, ब्लैक माइनस है। और यहाँ हमने इसमें ये यहाँ पे प्लस माइनस, प्लस ये रहा रेड, माइनस ये रहा ब्लैक। और इधर से ये लेफ़्ट राइट ऑडियो निकलती है, जो कि हमने ये इस वॉल्यूम में दे दिया है। ये देखिए, इसमें जो बीच वाली है ये ग्राउंड है, इसका हमें ध्यान रखना पड़ता है। ये बीच वाली हमने इस वॉल्यूम में ग्राउंड लगाई है, और ये एक ऑडियो लेफ़्ट, एक ऑडियो राइट, ये ब्लैक वाली, इन दोनों में। और फिर ये दोनों जो वायर हैं हमारे, ऑरेंज और ग्रीन, और एक ये येलो वाला ग्राउंड है, जो कि इस डिवाइस में लगाई है। ये 2RC कनेक्टर में एक लेफ़्ट ऑडियो, ये बीच में ग्राउंड, राइट ऑडियो ये वाली है। और ये लीड हमने कनेक्ट कर दी है मोबाइल से। और हमारा एक स्पीकर ये है, दूसरा स्पीकर का वायर ये है। तो दोनों स्पीकर हमने लगा दिए इसमें। और यहाँ हमने करंट का तार लगा दिया। इसमें ये रहा L और N लिखा हुआ है। ये हमारे डायरेक्ट लाइट के वायर हैं, जो हम लाइट वाले सॉकेट में लगाएंगे। तो ये कनेक्शन मैंने कर दिए हैं। अब इसको टेस्ट करते हैं। इसमें हमने वॉल्यूम अटैच कर दिया आवाज़ कम ज़्यादा करने के लिए। और ये हमारे 2 स्पीकर हैं, एक ये 8 इंच का है 20 वाट, ये 6 इंच, ये भी 20 वाट है। इन दोनों का लोड इस पर डाल करके देखते हैं इसकी ऑडियो कैसी आ रही है। जब इसे चालू करेंगे तो इसमें रेड लाइट जलती है। हमने लाइट में वायर लगा दिया। अब इसको चलाते हैं।